देखिए जी, वो कह रहा था कि कर्जा इन्होंने लिया है 1175 अरब रुपया, वो कर्जा वापस कैसे करना है 6 साल में। अब 6 साल तो इनकी हुकूमत रहनी नहीं है, वो कर्जा किसके ऊपर आना है? अवाम के ऊपर। हर बिजली के बिल में आपको वो टैक्स लगे आना है, हर बिजली के बिल में हर बंदे को, बेशक वो 20,000 का मुलाजिम है, बेशक वो 20 अरब रुपया महीने का कमाता है, वो सबको बिजली के बिलों में टैक्स लग के आना है उसके हिसाब से। यार ये क्या हो रहा है हमारे मुल्क के साथ? अगर ये हो रहा है, ये कोई कह लो कि अवाम को जिबा करने वाली बातें हैं।